First point for the. Expired. Dead. तो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे और आप लोग की ईद भी अच्छी तरीके से गुजर गई होगी, हमारी भी गुजर गई। तो आज हम बना रहे हैं ईद के दूसरे दिन हमारा शॉटगन चैलेंज, जो पिज़्ज़ा चैलेंज होगा। तो ये लोग मुझे कह रहे हैं कि भाई पिज़्ज़ा चैलेंज कराना है, इन लोगों का दिल हुआ है कि पिज़्ज़ा का है। तो आज हम बना रहे हैं वीडियो पिज़्ज़ा चैलेंज के लिए शॉटगन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम वीडियो और आखिर तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा कि आज हमारा चैलेंज होगा पिज़्ज़ा के लिए और उसमें होगा शॉटगन चैलेंज। तो यार शॉटगन मैंने कभी ट्राई नहीं किया, तो चलिए देखते हैं। एक शॉट तो मार दिया, अल्हम्दुलिल्लाह कनेक्ट हो गया। यार ये तो गंदा सीन है यार। मुझे चल सकते हैं इसमें? यार वैसे मुझे लग रहा है कि मेरी धुलाई होने वाली है इस गेम में, क्योंकि मैंने कभी भी शॉटगन ट्राई नहीं किया। मेरे दिन मुझे मिल के सही मारेंगे। और तेरी खैर ये देखिए कैंपिंग नहीं था अलाउड इस गेम में। अच्छा कैंपिंग बिल्कुल नहीं अलाउड। ओहो चला है बेटा जी, एक का लो, बस एक का लो, ज़्यादा नहीं। हाँ यही चीज़ था। ओह माय गॉड, ये तो बहुत इजी सा गेम है। मैं एम ही इतना मुश्किल समझ रहा था इसको। ये तो बहुत अच्छा गेम है, पता चल जाएगा। लोड करने दो। तो फिर से मार गया, अल्लाह अकबर, आ गया। आ जाओ मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। ओह शिट। तो देखिए आप लोग देख रहे हैं कि बच्चे काफी अच्छे खेल रहे हैं आज। बहुत यार, ये तो बिल्कुल M24 की तरह है। M24 से भी अच्छा है। एक शॉट लगा हुआ है। ओह शिट यार, ये शॉटगन तो बहुत मुश्किल है। ओह शिट, Oh my God! कर दिया इन दोनों को फिर से। सफाले को देगा। इन लोगों को चाहिए कि दिमाग से खेले ना। अगर दिमाग से खेलेंगे तो जीत जाएंगे, उम्मीद है। ये देखिए ओह हैवी यार, हैवी। Killing spree for the blue team. मैं जीत रहा हूँ। ये क्या हो रहा है? Oh no! तो फिर आप लोग जैसे देख सकते हैं ना कि मैंने एक शॉट का लिया है। ओह माय गॉड, शाबाश। तो अंदर ने शायद मुझे कहीं से थोड़ा सा मुश्किल आ रहा है। ओह शिट, दोनों हैं। ये क्या? वेल को शाबाश। इस वक्त इन दोनों की बोलती बंद है ना। ये जब जीतेंगे ना तो इनकी बोलती, ओह शिट, इनकी जब बोलती है ऐसे बोलेंगे ना। डैमेज है फुल। ये क्या हो रहा है यार? ये क्या हो रहा है भाई? वाह, ये तो फालतू गेम है यार।
Expired. चल गया इधर इधर Reloading. शाबाश बेटा बहुत बढ़िया मुन्ना चेंज कर दिया तो स्विच कर दिया था और मुझे ओ ये क्या है यार ये क्या है यार एक गोली से कहीं ओ यार ये करीब जाना पड़ेगा इनके करीब जाऊंगा ना तो पकड़ जाएंगे यार मैंने मेरे साथ वजन खुद नहीं है मुझसे किसी खाएंगे ऐसा हो ही नहीं सकता भाई No mercy. ये क्या देखो करीब जाके ना मारने से बहुत अच्छा लगता है ओ तेरी खैर तो काफी अच्छा खेल रहे हैं आज तो क्योंकि कभी मैंने शॉटगन ट्राई नहीं किया कि मैं अच्छा खेलूं ये तो हेडशॉट ओह माय गॉड तो हेडशॉट लगने के बाद भी फिर मैं पकड़ा गया मैं समझ रहा था कि 1v2 हो जाएगा लेकिन नहीं हुआ Reloading. मुझसे भूल जाता है कि ये दे मैं हमारे मार शॉट रहने की शॉटगन है मुझे लग वेल यार वेल मुझसे भूल जाता है कि ये शॉटगन है मैं समझता हूँ कि ये M24 में दूर से मार देता हूँ Cover me. ये रहा ओह तो कैंपिंग के बादशाह है ये दोनों कैंपिंग के बादशाह जैसे होता है ना एक्टिंग के बादशाह इस तरह कैंपिंग के भी बादशाह होते हैं ओह शिट आई मिस ओह शिट बराबर कर गए तो इस वक्त गेम बहुत खेज बोर्ड पे आ गया है और मैंने नहीं किया है बर्गर नहीं पिज्जा यार मैंने ओह शिट जोड़े को लग गया ओह शिट ओह नो माय जाओ मेरा पुत्र ऐसे नहीं दिस इज नॉट गुड ओह एक लग गया भागो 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 Reloading. Target down. यार इसके लिए ड्रॉप शॉट तो आप लोगों ने देखा होगा ओह नो वेल वेल शाबाश ड्रॉप शॉट अच्छा है लेकिन अगर मिस हो जाए ना तो बचना बिल्कुल अजीब यार तो देखते हैं ना एक ओह शिट कहाँ है No mercy. देखा इसे कहते हैं ड्रॉप शॉट ओह शिट मुझसे भूल गया था कि इसमें 2 ही गोलियां होती है यार भाई थोड़ा सा ही डैमेज है मार दो जिसका हो गया मेरे पे रिलोड इसका पे रिलोड लेकिन इसने दोनों शॉट मिस कर लिए इसकी वजह से मैंने इनको पकड़ लिया तो बंदा तो वो फिलहाल मुझे नहीं आ रहा इधर है Reloading. शिट Expired. Nice shot. और भाई हाँ ऐसे कहते हैं 1v2 तो मैच सनसनीखेज मोड पे है Reloading. हेड लगा भाई हेड नहीं लगा ओह शिट यार मुझसे भूल गया था कि इसमें 2 गोलियां होती है यार बच्चों ने पकड़ा हुआ है आज इतने किल्स मुझे कभी M24 में नहीं हुए Cover me. ओह शिट मेरे लोट लग गया दो था किल कर दो यार 2 किल यार 2 किल तो पकड़ना पड़ेगा इन दोनों को गजब बेइज्जती है. पिज्जा बड़ा ही शरारत निकले ये बच्चे इस टाइम अपने बड़े भाई को पकड़ते हैं दोनों ओह नो आए 2 होते हैं यार आजा शिट यार ये चीटिंग है ये स्विच करता है बार गन मैं तो नहीं उठाता मैंने इन दोनों को 1v2 कर लिया अभी मैंने गन नहीं उठा रहे चला के Target down. वो यार नहीं जीता ना Cover me. शिट मैंने पहली गोली चला दी ओए ऐसे मैंने सही नहीं आ रहा और भाई क्या कर रहे हो आप यार ये वाला बॉल डरपोक है ये नहीं है शिट शब 2 किलो
ओए 1 मिनट रहता है, मैं थोड़ा सा कैंपिंग कर लेता हूँ यार। बराबर हो गए भाई, बराबर हो गया भाई। मैं थोड़ा सा भागता हूँ इनसे भी, क्योंकि ये मेरी इंसल्ट होगी अगर मैं इनसे यार। भागो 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 भागो। ओह नो, आ गए यार। रिफ्लेक्स चेक किया तुम लोगों ने? ओह माय गॉडनेस, अभी तो हम नहीं निकालना पड़ेगा। अगर हमने नहीं किया तो फिर मसला हो सकता है। ये आगे सामने। ओह शिट, ओह नो, मैं नहीं मरता। ओह माय गॉड, जो पिटा है ना, नहीं, ये मैं नहीं हूँ। सामने आओ, कैंपिंग नहीं करो दिस टाइम। ये एक शिट, यस गया, खत्म हो गया। टाटा बाय बाय। पिज्जा माफी यार, सॉरी बस नहीं यार, नहीं। Victory. जीत गया यार। जैसे कि आप लोगों को पता है कि आज हमारा हुआ था शॉर्ट गन चैलेंज, जो जिस पे चैलेंज लगा हुआ था कि जो हारेगा तो वो पिज़्ज़ा खिलाएगा जीतने वालों को। तो आज फिर हमारा 1v2 हुआ और इन दोनों ने मुझे आज आप लोगों ने देखा जितना धोया है, तो मैं हार गया हूँ और मैं अपना चैलेंज पूरा करने इन्हें लेके आया हूँ पिज़्ज़ा किंग में। तो इन लोगों ने कहा चलो ब्लॉग बनाते हैं ताकि हमारे व्यूअर्स देखें और देखें कि ये अपना चैलेंज पूरा कर रहा है। तो हाँ, मैं अपना चैलेंज पूरा कर रहा हूँ और आज हम आए हैं पिज़्ज़ा किंग और आपके साथ ब्लॉग शेयर कर रहे हैं। आगे देखिए, एंजॉय करें, लाइक सब्सक्राइब कमेंट कीजिएगा। चलो एंजॉय।